घनी ठंड में बर्फ लगातार गिर रही थी। सड़क किनारे खड़ी एक लड़की अपने थैले से एक छोटा पिंजरा गिरा जीती है। पिंजरा फिसलता फिसलता एक पत्थर से टकराकर रुकता है। पास की झोपड़ी में रहने वाला एक आदमी उसे देखकर चिल्लाता है और पिंजरे को दूर फेंक देता है। वो लुढ़क कर जंगल में चला जाता है। एक लोमड़ी उसे देखती है और अपने बिल में ले जाती है। वो उसे अपनी पूंछ से ढककर गर्मी देती है। दिन बीतते हैं, बर्फ पिघलती है, पिंजरा खुलता है और एक नन्हा पक्षी बाहर आता है। लोमड़ी उसे अपने बच्चे की तरह पालती है। एक दिन शिकारी पक्षी को पकड़ ले जाता है और लोमड़ी उदास होकर आसमान की ओर देखती रहती है।